आज सुबह से ही बारिश हो रही थी। हम सीधा क्लास पहुंच गए। क्लास में सभी के साथ थोड़ी देर बातें हुई और हमेशा की तरह मस्ती भी। लेक्चर खत्म होते से ही हम लोग चाय पीने जा ही रहे थे कि रास्ते में सिमरा मैम मिल गए। फिर सीधा हम लोग टी पोस्ट पहुंच गए। कॉफी पीते पीते काफी अच्छी बातें हुई और सीधा हम लोग क्लास की तरफ निकल गए। और इधर ये मैडम अपनी चाय आराम से एंजॉय कर रही थी। लेक्चर खत्म होते से हम लोग बाहर निकले और पाव भाजी का मूड भी बन गया। लेकिन नीचे देखा तो ये सभी लोग मस्ती के मूड में थे। शाम को मैडम बड़ी छुट्टियों के बाद वापस आ चुकी थी। थोड़ी देर बैठकर बातें हुई, पास्ता खाया, इसी के साथ हंसी मजाक भी किया। मिलते एक कल नए दिन के साथ। राधे राधे।